हेलो दोस्तों, आप सभी का डिस्कस निंजा में स्वागत है। हाय, दिस इज मोनिका, द को फाउंडर ऑफ बबल एंड ट्रबल्स। आई टेक द अपॉर्चुनिटी टू थैंक ऑल आर क्लाइंट्स फॉर देयर बिलीव एंड ट्रस्ट इन आर प्रोडक्ट्स। प्लीज कंटिन्यू टू डू द सेम। Innovation has always been our core value and we are always focused on delivering the best aqua solution. On our anniversary, we have produced some new product as well as some goodies for our clients. And over to Mr. Santosh Shetty and Anil. Thank you. Hi all, I am back and Monica, thank you so much for giving us the opportunity to launch the most privileged things with B&T. Guys, you know B&T is completing 2 years in the market and the growth is tremendous, definitely because of you all. And you know, to share this happiness, B&T has Bubbles and Troubles has you know, thought of actually rewarding or actually celebrating this happiness with you all also. So what better than AquaSafe or Nature Care? You know, the most trusted products, the most effective products of Bubbles and Troubles. So what we are doing is we have launched this limited editions. You can see unlike our 100 ml packs, this pack looks a little bit bigger. So this is not a regular pack that we'll be getting. This is a 250 ml plus as a part of our happiness, we are giving you an additional 50 ml with this bottle. So this is as it says limited. It is a limited edition and it would be available only till the stocks are there. So definitely reach out to your dealers, reach out to your main dealers, reach out to your distributor, reach out to anybody who's dealing in Bubbles and Troubles and get your pack, so that you know, we can share our love with you also. Further down, we are also upgrading our half liter bottles. These are so cute looking bottles. You can see them. You know, it comes with a small handle and very convenient to use. So we will be coming with these bottles going forwards. So most of our products would come in a half liter packing. We are upgrading our bottles also. So don't waste your time. Get the limited edition. Be a proud owner of that additional 50 ml love off from B&T. Thank you so much. And I would just pass on to Santosh ji, who would tell you about our new product. Just an insight. We've actually used, I myself as you've used that product. You can see these angels. They had some issues and we've used this product for them. Of course, that would come in a different video. But stay tuned. And thank you so much for shooting me. I really appreciate this. Thank you. थैंक यू अनिल एंड मोनिका लोगों को अपना नया प्रोडक्ट के बारे में बताने के लिए। और मुझे भी बहुत खुशी हो रही है कि बबल एंड ट्रबल अपना 2 साल कंप्लीट कर रहा है और इस सेकेंड एनिवर्सरी में, जैसे कि आपका रिक्वेस्ट था, लोगों का काफ़ी रिक्वेस्ट था कि कुछ स्टार्टर किट तैयार करें, तो इसी खुशी में सेकेंड एनिवर्सरी में बबल एंड ट्रबल ने बैक्टीरिया स्प्लैश इंट्रोड्यूस किया है। ये स्टार्टर किट है, इसके अंदर लाइव बैक्टीरियाज है जो एवरी टैंक में लगता है। ये कैसे यूज़ करना है मैं आपको बताता हूँ। ये आपको 5 ml 100 लीटर्स में यूज़ करना है। लेकिन मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग, यूज़ करने से पहले इसमें एक्वासेफ डालना ज़रूरी है कि कोई भी बैक्टीरिया अगर पानी में क्लोरीन होगा तो मर जाएगा। तो बैक्टीरिया का काम क्या है आपको सबको पता है। ये बैक्टीरिया जो है, ये टैंक के अंदर दो टाइप के बैक्टीरियाज होते हैं, एक एरोबिक होता है, एक एनारोबिक होता है। और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट रहता है अपना नाइट्रोजन साइकिल के लिए। तो ये जो
लिक्विड है, बबल एंड ट्रबल ने खास एक एनिवर्सरी स्पेशल कल के लॉन्च किया है, ठीक है ना। तो ये कैसे यूज़ करना है मैंने आपको बता दिया है इसके बारे में, और आगे भी दिवाली में हमारे नए प्रोडक्ट्स आने वाले हैं जिसके बारे में हम लोग आपको आगे बताएंगे। तो ये प्रोडक्ट की खासियत ये है कि आपको पता है कि कोई भी टैंक, नया टैंक हो तो उसके अंदर सेटअप होने के लिए यूजुअली अगर हम लोग नॉर्मली तरीके से चलाते हैं, अगर उसमें हम लोग को ये रेडी बैक्टीरिया नहीं डालता है तो एक 40 से 45 दिन लगता है उसमें बैक्टीरिया के कॉलोनीज पैदा होने के लिए। लेकिन ये प्रोडक्ट जो है ये ऐसा प्रोडक्ट है कि ये इमीडिएट आपके टैंक में बैक्टीरिया के कॉलोनीज पैदा करती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपके टैंक में बैक्टीरिया होना जरूरी है, क्योंकि अगर टैंक में बैक्टीरिया नहीं होगा तो एकदम से आपके टैंक में अमोनिया स्पाइक होगा और वो मच्छी के लिए काफ़ी मतलब जानलेवा है, मतलब कभी भी मच्छी मर सकती है अमोनिया स्पाइक होने के कारण। तो अमोनिया को कंट्रोल में रखने के लिए और नाइट्रोजन साइकिल को तैयार करने के लिए बबल एंड ट्रबल ने स्पेशल लिक्विड बनाया है, इसको बोलते हैं बैक्टो स्प्लैश। ओके, तो जो भी नए हॉबीस्ट है जिसको पता नहीं है या जिसको पता नहीं, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अपने जो टैंक है उसको रिसाइकल करना ज़रूरी होता है। तो ये आप लिक्विड अगर डाल देंगे आपके टैंक में, कोई भी नए टैंक में, तो इंस्टेंटली इसमें बैक्टीरिया तैयार होगा और आपका फिश आप इंस्टेंटली इंट्रोड्यूस कर सकते हो। मतलब आपको जो वेटिंग पीरियड था 3 दिन 4 दिन उसके भी जरूरत नहीं है। अगर इस प्रोडक्ट के बारे में किसी को कुछ क्वेरी हो या कुछ अधिक जानकारी लेनी हो तो मुझे कॉल कर सकते हैं या कोई भी मेरे डीलर को कॉल कर सकते हैं, तो इसके बारे में आपको ज़्यादा जानकारी देगी वो दे देंगे। थैंक यू। हाय गाइस, वी आर बैक एंड हमारे पास थोड़े जैसे मतलब हम जैसे क्लाइंट्स लोग से जैसे रिसर्च आरएनडी करते हैं तब एक क्लाइंट्स लोग से हम डिस्कस करते हैं उनका व्यू पॉइंट लेने के लिए। तो हमारे पास है ना एक सेट ऑफ क्वेश्चंस आए हैं जिसका संतोष जी और मैं ट्राई करेंगे आपको आंसर्स देने के लिए। स्पेशली लोग पूछते हैं कि ये प्रोडक्ट का बेसिक शेल्फ लाइफ क्या होता है, लाइक अगर हमने प्रोडक्ट लिया तो हम कब तक यूज़ कर सकते हैं। तो संतोष जी बताएंगे हम कब तक यूज कर सकते हैं प्रोडक्ट एक बार आप यूज करने के बाद और ओपन करने के बाद। सर इसका जो शेल्फ लाइफ है वो 24 मंथ्स है। एक बार आप ओपन करते हो उसके बाद 24 मंथ्स में आप यूज करना है, मतलब बेस्ट बिफोर है, मतलब एक्सपायर नहीं होगा लेकिन इसका जो प्रोडक्ट का जो इफेक्टिवनेस है वो कम होगा। जैसे कि अभी हमारा इसे रिकमेंडेड डोज जो है 100 ml जो बॉटल में लिखा हुआ है, 100 लीटर्स में हम लोग को 5 ml का डोज आना है। ओके, तो ये इनिशियल स्टेज में आपको 100 लीटर में 5 मिनट डालना है। उसके बाद जितने बार आप साइफन करते हैं आपको सिर्फ टॉप अप करना है, तो टॉप अप जो करना है आपको हाफ डोज देना है 2.5 ml। तो बेसिकली अगर आप वीकली वाटर चेंज करते हो और आपका 2 फुट का टैंक है तो यूजली 2 फुट का टैंक में 100 लीटर पानी रहता है, तो उस हिसाब से आपका ये प्रोडक्ट 52 वीक्स आपको चलेगा। और इसकी जो शेल्फ लाइफ है ये 24 मंथ्स है। So basically it is best before 24 months. ऐसा नहीं है कि it has got an expiry और 24 months के बाद आपको उसको फेंकना पड़ेगा, but you can use it. But then जब आप यूज कर रहे हैं weekly आपका मेंटेनेंस कर रहे हैं तो you will be using it and probably around 50-52 weeks तक आपको चलेगा on a weekly maintenance on a standard 2 feet tank, right? Yeah. So दूसरा हमको ऐसा भी क्वेश्चन आया था, ये तो हमको जनरली आता रहता है कि बबल्स एंड ट्रबल्स ने काफ़ी मेंटेनेंस और मेडिकेशन एंड ट्रीटमेंट के प्रोडक्ट्स बनाए, सो फॉर अ स्टार्टर फॉर अ हॉबिस्ट और नॉर्मल हॉबिस्ट क्या प्रोडक्ट्स रखने चाहिए। तो ये काफ़ी बार आता है संतोष जी, हमको भी क्वेश्चन आता है कि बेसिकली हमें क्या रखना चाहिए, तो एज अ स्टार्टर किट हम क्या एडवाइस कर सकते हैं उनको। देखो फर्स्ट इंपॉर्टेंट है, सबसे पहला जो है वाटर को हम लोग को कंडीशन करना है, तो इसके लिए अपना जो प्रोडक्ट है वो है एक्वासेफ जो है ये अपना वाटर को कंडीशन करता है। ओके, तो ये पानी में से क्लोरीन, क्लोरामाइन, अमोनिया, नाइट्राइट, नाइट्रेट ये सभी मेटल पार्टिकल्स को भी डिटॉक्सिफाई करता है। तो ये सबसे इम्पोर्टेंट है, सबसे पहला जो भी एक्वेरियम नया एक्वेरियम लाता है पानी डालता है तो सबसे पहला उसको एक्वासेफ डालना है। उसके बाद आप नेचर केयर डाल सकते हो। ओके, नेचर केयर एक्वासेफ के बाद आपको नेचर केयर डालना है, ये स्ट्रेसिल का काम करता है और ये बैक्टो स्प्लैश, ये 3 स्टार्टर किट है। एक्वासेफ डालने के बाद ही ये 2 प्रोडक्ट डालना है। अगर आप पहले बैक्टो स्प्लैश डालोगे तो शायद पानी के अंदर क्लोरीन होगा तो ये बैक्टो स्प्लैश के बैक्टीरियाज मर जाएंगे। तो मेक श्योर कि पहले आप एक्वासेफ यूज़ करें, नेचर केयर यूज़ करें और फिर बैक्टो स्प्लैश यूज़ करें। अगर आप पहले बैक्टो स्प्लैश डालेंगे तो इसके जो लाइव बैक्टीरियाज है शायद क्लोरीन के कारण मर जाएगा।
ये चीज आप ध्यान में रखिए कि ये प्रोडक्ट यूज करने से पहले आपको एक्वा से नेचर केयर और फिर बैक्टोस्टेरा यूज करना। So basically what we are trying to say is that for any layman or for any new hobbyist, water condition is the best, and to condition the water we have this product called AquaSafe, which would condition your water appropriate to the fish, use as per directions. Then we have that, you know, we have to take care of the fish's stress. So Nature Care is that product which would help you de-stress your fish, which would help it ease, which would help it display its best color. And then for a brand new tank, we need a bacteria colony, which Bactosplash will take care. So basically, we would like to advise, in case if you want a starter kit kind of thing, your AquaSafe, which would condition your water, Nature Care, which would condition your fish, and Bactosplash, which would create a colony for the water to be appropriate and apt for the fish. So these are the three things we would suggest. Keep it handy. और एक बहुत frequently question जो हमारे पास आता है, many people ask, like ये तो हो गया पानी maintain करने के लिए, fish को de-stress करने के लिए, लेकिन in general क्या maintain करना चाहिए? जैसा भी लोग बोलते हैं कि अरे मेरे fish का stomach थोड़ा bloat जैसा दिख रहा है, या you know खा नहीं रहा है, तो क्या suggest करते हैं हम संतोष जी? मेरे पास यहाँ पे तीन product है, जैसे मेरे सजेशन अभी ये जो है गार्लिक है, इसमें गार्लिक के एक्सट्रैक्ट है। गार्लिक जैसे आपको सबको पता है कि ये छोटे मोटे पैथोजन या छोटे मोटे वर्म्स या पैरासाइट को नेचुरली ट्रीट करता है। ओके, हम लोग आज कोई भी फूड बनाते हैं, जैसे कि गोट आट मिक्स हो गया, उसमें भी हम लोग यूज कर सकते हैं। ये भी एक्सट्रैक्ट है, मतलब गार्लिक है, और बहुत स्ट्रॉन्ग इसका ये है। इसका जो स्मेल होता है वो फिश के फूड इतना अट्रैक्ट होते हैं, फिश इसके में फिश खाने जो खाने खाते हैं वो भी खाने को खिला सकते हैं। ये भी नेचुरली उनका जो पेट के अंदर का स्टमक का जो प्रॉब्लम है, छोटे मोटे पैरासाइट रहेंगे, उनको ये नेचुरली क्योर कर देगा। उसके बाद अपना जो प्रोडक्ट है डीवॉर्मर, तो डीवॉर्मर ये भी एक मेंटेनेंस सीरीज ही है, ये आप उसको मेडिकेशन करके मत सोचिए, भी एक मेंटेनेंस सीरीज है। डीवॉर्मर हर एक प्राणी को मंथली बेसिस पे डीवॉर्मिंग करना पड़ता है, क्योंकि आज हम लोग जब कैप्टिव में पालते हैं तो रेगुलरली इनके पेट में पैथोजन्स और ये आते रहते हैं, तो रेगुलर इनको डीवॉर्मिंग करने से ये जो पैथोजन्स या पैरासाइट जो भी रहेंगे रेगुलर इनके पेट में से फ्लश आउट होता है, तो आगे जाके इनको बीमारी ना होए करके हम लोग डीवॉर्मिंग रेगुलर बेस पे एवरी 45 डेज पे रिकमेंड करते हैं। तो बेसिकली कैसा है कि हम बच्चे, मतलब इंसान है तो हम बता सकते हैं, पेट में दर्द है तो हम रोके बता सकते हैं बच्चे, तो जनरली डॉक्टर बोलते हैं ना डीवॉर्मिंग कीजिए, तो जो एनिमल्स हैं वो हमको नहीं बता सकते, तो फिश के लिए हमने ये बनाया है डीवॉर्मर बनाया, तो विच इज बीन यूज ऑन अ रेगुलर बेसिस, बेसिकली वो अगर यूज करेंगे तो उनका पेट साफ रहेगा, पेट से ज्यादा करके बीमारियां पैदा होती है तो वो दैट वुड वी कुड एलिमिनेट। देन वी हैव अनदर प्रोडक्ट कॉल्ड मेट्रो केयर, विच अगेन हेल्प्स इन क्लीनिंग द गट्स। तो बेसिकली अगर हाजमा किसी का बरोबर नहीं होगा तो उसका इफेक्ट्स दिखेगा, एंड दिस इज व्हाई मेट्रो केयर इज देयर। सो ऑफ कोर्स वी डू नॉट रेकमेंड इट टू यूज इट रेगुलरली, बट व्हेनेवर रिक्वायर्ड यू कैन यूज इट, अगेन मेंटेनेंस काइंड ऑफ प्रोडक्ट। सो ऐसे हमारे पास काफी क्वेश्चंस आते हैं और हम ट्राई करते हैं जिनको हो सके पर्सनली ये करने के लिए। डेफिनेटली वी आर प्लानिंग कि हर एक प्रोडक्ट को एक अलग टाइप से हमारे एक्सपीरियंस से, ऑफकोर्स संतोष जी के आज बहुत कॉल आते हैं ऐसे, एंड वो हर एक को ट्राई करते हैं हेल्प करने को, तो बट ऑन अ बेसिक प्लेटफॉर्म हम ये ट्राई करेंगे कि यू नो एक एक प्रोडक्ट का अलग अलग वीडियो बना के दें। सो ऑल दैट वी विल से, यू हैव बीन विद अस फॉर 2 years, कंटिन्यू द सेम थिंग, एंड वी विल ट्राई एंड गिव यू मोर बेटर प्रोडक्ट्स एंड मोर बेटर हेल्प। संतोष जी और मी, हूएवर, वी आर अवेलेबल ऑन फोन, ऑफकोर्स वी हैव अ लिटिल बिट टाइट शेड्यूल, बट हम अपने टाइम से डेफिनेटली आपको रिप्लाई करेंगे। So be in touch and happy fish keeping. Thank you.